कभी छिपकली को पानी पीते हुए देखा है आपने? आपको क्या लगता है कि हम इंसान ही सब कुछ जानते हैं? जीवों को भी हवा की ज़रूरत रहती है, पानी की ज़रूरत रहती है। इन जीवों को भी भोजन की ज़रूरत रहती है। समय समय पर अगर इनको ना मिले तो शायद ही अपना शरीर त्याग दें। इस छिपकली को देखिए आप, पानी की झिल्ली में अपनी प्यास बुझाती हुई। इसलिए जीवों पर भी दया करना चाहिए इंसान को, ताकि वो भी हमारी तरह स्वतंत्र जी सकें।